हमारे दोनों बेबीज भी माशाल्लाह से हेल्दी और एक्टिव दिख रहे हैं, ठीक है। उसके साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरी इस फीमेल ने अपना इस सीजन का 2018 का थर्ड ब्रीड का अंडा दिया हुआ है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी दोस्त खैरियत से होंगे और मैं दुआ कहूँ अल्लाह पाक आप सभी दोस्तों को हिफाजत में रखे। दोस्तों आज मैं अपने फर्स्ट केज के अंदर दाखिल हूँ, ठीक है, जो कि मेरा माशाल्लाह से बहुत ही बेहतरीन पेयर है, ठीक है। और जिसके अंदर मैंने आप सभी दोस्तों को लास्ट टाइम दिखाया था कि मेरा जो टॉकिंग मेल है और जो मेरे घर का पालतू है, ठीक है, आप देख सकते हो, ठीक है, जो कि अभी बीज खाने में मसरूफ है, ठीक है, मेरे हाथ से। ये मुझसे बिल्कुल भी नहीं डरता है दोस्तों, क्योंकि मैंने इसको तकरीबन जब 4 महीने का था, ठीक है, जब मैं इसको अपने मामू के यहाँ से लाया था और तभी से मैं इसको माशाल्लाह से पाल रहा हूँ और प्लस ट्रेंड कर रहा हूँ। जबकि अभी तकरीबन लास्ट 4 ईयर से ही मेरे पास इस केज के अंदर है, ठीक है, जहाँ पर मैंने इसका पेयर बनाया हुआ है और माशाल्लाह से मुसलसल मुझे ये 3 साल से ब्रीड दे रहा है, ठीक है, बहुत अच्छी ब्रीड दे रहा है। तो आज मैं आपको इसके बेबीज़ की प्रोग्रेस देने वाला हूँ, ठीक है। तो क्योंकि मैं उन बेबीज़ को अपनी लास्ट वीडियो में मैंने कहा था कि मैं उनको उठा लूँगा, लेकिन दोस्तों गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और मैंने अपनी अभी इसी केज के इस हांडी के अंदर से तकरीबन 3 बेबीज़ कलेक्ट किए थे, जिनमें से एक बेबी मेरा लॉस हो चुका है, ठीक है, गर्मी के बाइस। जबकि माशाल्लाह से 2 बेबीज़ की मैं हैंड फीडिंग अभी जारी है मेरी, ठीक। जो अभी मेरे इस हांडी के अंदर जो सेकंड ब्रीड है मेरी इस फीमेल की, जो ये ऊपर बैठी हुई है, इसके बेबीज़ की मैं प्रोग्रेस देने वाला हूँ। तो चला है दोस्तों, देखते हैं हम अपने उन बेबीज़ को कि आया वो कितने बड़े हो चुके हैं। तो हम इसके जो सनफ्लावर सीड्स हैं हम इसको दे देते हैं ताकि ये हमें परेशान ना करे। तो चला है दोस्तों, शुरू करते हैं। तो चला है दोस्तों, हम अपनी इस हांडी को जानते हैं, ठीक है, कि हमारे बेबीज़ अभी कितने बड़े हो चुके हैं, ठीक है। तो दोस्तों माशाल्लाह से आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, हमारे दोनों बेबीज़ भी माशाल्लाह से हेल्दी और एक्टिव दिख रहे हैं, ठीक है। उसके साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरी इस फीमेल ने अपना इस सीजन का 2018 का थर्ड ब्रीड का अंडा दिया हुआ है। दोस्तों मेरे लिए खुशी की इंतहा नहीं है, क्योंकि मैं अभी अभी फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि मैं अपनी इस सीज़न की ये सेकेंड ब्रीड के दोनों बेबीज़ को हांडी से निकाल लूँगा। लेकिन यहाँ पर अमेजिंग चीज़ ये देखने में आ रही है दोस्तों, देखिए माशाल्लाह से इस सीज़न का इसने थर्ड टाइम ब्रीडिंग का फर्स्ट एग दिया हुआ है, ठीक है। दोस्तों मेरी खुशी की इंतहा नहीं है माशाल्लाह से, और अल्लाह पाक का जितना शुक्र अदा किया जाए वो कम है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर एक अंडा नजर आ रहा है, ठीक है, सामने। तो मैं देखता हूँ कि क्या पता इससे और मजीद एक लेट किया हूँ, तो मैं अपनी हांडी के ऊपर से झांकने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या सेकंड एग नजर आ रहा है, क्योंकि मेरी हेड जो है इस छत का वो इतना छोटा है कि मैं हांडी के अंदर डायरेक्ट झांक नहीं सकता हूँ। तो दोस्तों माशाल्लाह से यहाँ पर हमें एक एग मिल चुका है, यानी कि थर्ड टाइम ब्रीड है इस 2018 की। तो दोस्तों माशाल्लाह से ये बिल्कुल अमेजिंग है, यानी कि इस पर जितना शुक्र अदा किया जाए अल्लाह ताला का वो कम है। तो आप लोग देख सकते हो माशाल्लाह से मेल और फीमेल को, ठीक है, मेरे इस केज के अंदर एक मेल है, ठीक है, टॉकिंग, और जबकि 2 फीमेल है, ठीक है। दोनों ही वाइल्ड थी पहले, लेकिन अभी नॉर्मल है, ठीक है। और एक फीमेल मेरी इस हांडी के अंदर मौजूद है, ठीक है, आप लोग को अगर नज़र आ रही हो, ठीक है, ये फीमेल मेरी, इसने इस सीज़न के अंदर 5 अंडे दिए थे और माशाल्लाह से 5 ही बेबीज़ निकले थे। लेकिन बदकिस्मती ये कि इसने अपने शर्मीलेपन के बाइस अपने 2 बेबीज़ एक्सपायर कर दिए। उसके अलावा 3 बेबीज़ जो थे उनकी हेड के ऊपर बहुत ज़्यादा चोट थी, जिनको मैं हैंड फीड करा रहा था। लेकिन एक बेबी मेरा लॉस हो चुका है, ठीक है, गर्मी के बाइस, जबकि 2 बेबीज़ मेरे पास हैंगे माशाल्लाह से। तो मैं आपको फीमेल दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। ये माशाल्लाह से बिल्कुल यंग है और इसकी अभी तक मेरे पास ये इस सीज़न की थर्ड ब्रीड है और टोटल ब्रीड में इसकी ये तकरीबन 5th ब्रीड है, ठीक है, माशाल्लाह से। तो मैं आपको यहाँ पर अपने बेबीज़ निकाल कर दिखाने लगता हूँ, ठीक है, कि आप देख सकते हो कि माशाल्लाह से अभी इन बेबीज़ की क्या प्रोग्रेस है, ठीक है। दोस्तों हमारा एक बेबी यहाँ पर निकल आया है, ठीक है। मैं एक और बेबी को निकालने की कोशिश करता हूँ, ठीक है।
हांडी से। तो दोस्तों हमारा यहाँ पर सेकंड बेबी भी निकल आया है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि माशाल्लाह से बहुत अच्छी प्रोग्रेस है, ठीक है, मेरे बेबीज की, ठीक है। तो मैं इनको नीचे रख देता हूँ ताकि आप अच्छे तरीके से देख सको। दोस्तों आप देख सकते हो कि माशाल्लाह से बहुत अच्छी प्रोग्रेस है, लेकिन आप यहाँ पर देख रहे हो कि मेरे यहाँ पर इन बेबीज के ऊपर भी सर के ऊपर चोट है, क्योंकि फीमेल्स लड़ रही हैं वो इस बाइस, क्योंकि फीमेल कभी गर्मी की हीट के ऊपर है। तो दोस्तों मैं अभी इन बेबीज को निकालने लगा हूँ, लेकिन मैं इनको अभी 1-2 दिन और मज़ीद छोड़ूंगा, क्योंकि दोस्तों गर्मी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और अभी इसी सीज़न के स्टार्ट में माशाल्लाह से मैंने अपने इस केज के अंदर से और इसी हांडी की इसी फीमेल के तकरीबन 3 बेबीज़ फर्स्ट टाइम निकाले थे, जिनमें से 2 फीमेल बनी हैं और 1 मेल है। मेल फटा मुझसे उड़ चुका है, जबकि 2 फीमेल मेरे पास मौजूद हैं। इंशाल्लाह मैं आपको अभी नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर दिखाऊंगा कि वो अभी बेबीज़ कैसे दिख रहे हैं। और दोस्तों आप ये जो फीमेल देख रहे हैं, ठीक है, माशाल्लाह से इसका बेबी निकलने वाला है इस हांडी के अंदर। आपने लास्ट वीडियो में देखा होगा, ठीक है, मैंने उसके अंदर दिखाया था कि उसके अंदर क्रैक आ रहा है और इंशाल्लाह इसी दिन में इसका बेबी निकल आएगा, ठीक है। दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि माशाल्लाह से मेरे बेबीज की प्रोग्रेस भी, ठीक है, कि माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा हेल्दी है, ठीक है, और फुल एक्टिव भी है, ठीक है बेबीज। और माशाल्लाह से मेरी फीमेल ने इसी सीज़न की 3rd टाइम की ब्रीडिंग भी आज ले कर दी है, ठीक है, जबकि फीमेल के अभी बेबीज इतने बड़े हैं, ठीक है, यानी कि 1 मंथ ओल्ड बेबी हो चुके हैं, ठीक है। उसके बावजूद माशाल्लाह से फीमेल ने अपनी इस सीज़न की 3rd ब्रीड दी है, ठीक है, जिसके अंदर से एक अंडा उसने आज ले कर दिया है। आप देख सकते हो कि शायद फीमेल ने अभी कुछ देर पहले ही अंडा दिया है शायद, ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि उसके नीचे टेल के नीचे अभी भी गीलापन मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो दोस्तों गर्मी बढ़ती जा रही है, तो मैं इन बेबीज़ को वापसी रख देता हूँ, ठीक है। अब में से बहुत सारे दोस्त ये सवाल करेंगे कि आप इन्हें कौन सा ब्रीडिंग फार्मूला यूज़ करा रहे हो कि ये आपके पास मुसलसल ब्रीड कर रहे हैं। तो दोस्तों मैं कोई ब्रीडिंग फार्मूला इस्तेमाल नहीं कराता हूँ। आप यहाँ पर मेरे इस बाउल के अंदर देख सकते हो, ठीक है, जहाँ पर आपको लाल चावल, बाजरा, मोटी कंगनी और सनफ्लावर सीड्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। मैं सिर्फ और सिर्फ यही कंटिन्यू रखता हूँ। बस ये है कि आपको इनकी मिकदार और अपने पेरेंट्स के बिहेवियर को देखते हुए इस दाने के अंदर चेंजिंग करनी होती है, और इंशाल्लाह रिजल्ट आपको भी मेरे जैसा ही मिलेगा। तो आप अगर जानना चाहते हो कि मैं आज कौन कौन से सीड्स देता हूँ और किस मिकदार में, तो आप मेरे चैनल के ऊपर जाकर विजिट करके देखें कि प्लेलिस्ट के अंदर कि आया कौन कौन सी सीड्स की वीडियोस मैंने अपलोड की हुई है और आपको किस मिकदार के अंदर वो फीड खिलानी है। तो दोस्तों आप लोग जानना चाहते हो कि आया इन सीड्स को किन मिकदार में और कैसे कैसे देना है, तो आप प्लीज मेरे चैनल के ऊपर विजिट कीजिए और वीडियोस के अंदर जाकर प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाइए। वहां पर आपको रिंगनेक पैराकीट के फूड के हवाले से वीडियोस मिल जाएंगी और आप बआसानी अपने पैराकीट को फूड देने का इंतखाब कर सकते हो कि आपने क्या क्या चीज़ देनी है। तो दोस्तों मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर लेकर आता रहता हूँ इंडियन रिंगनेक पैराकीट की प्रोग्रेस के साथ साथ उनके हवाले से हर जुड़ी छोटी से बड़ी इंफॉर्मेशन आप सभी दोस्तों के साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और मेरे इस चैनल को शेयर कीजिए, और जितना हो सके मेरी इन वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह निगहबान।